हाय दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज हम आप सभी लोगों को दिखाएंगे ये हमारे पास केचोड़ा के 28 मॉडल फ़ोन है, जिसमें कि हमारा चार्जिंग चढ़ भी नहीं रहा और चार्जिंग जैक भी टूटी है। तो चलिए हम आप सभी लोगों को दिखाएंगे केचोड़ा के 28 में चार्जिंग पिन न्यू रिप्लेस कैसे करें। तो चलिए, ये फ़ोन हम ऑलरेडी खोल चुके हैं। तो देख सकते हैं ये हमारा केचोड़ा के 28 मॉडल फ़ोन है, जो कि बहुत ही पुराना और मॉडल है, जिसमें हमारी बहुत ही बड़ी बैटरी लगती है, जो आप सभी लोग देख सकते हैं। और इसमें आवाज़ भी बहुत तेज़ है। तो ये हमारा केचोड़ा के 28 मॉडल एक चाइना फ़ोन है, जिसमें बहुत ही बड़ा स्पीकर है। तो देख सकते हैं ये हमारा केचोड़ा के 28 मॉडल है, जिसमें कि ये हमारी चार्जिंग पिन टूट गई है। तो आप सभी लोग देख सकते हैं। तो चलिए हम आप सभी लोगों को दिखाते हैं केचोड़ा के 28 मॉडल में चार्जिंग जैक कैसे रिप्लेस करें। तो ये हमें कीपैड पत्ता निकाल लेना है। उसके बाद इसी तरीके से तो चलिए हम आप सभी लोगों को दिखाते हैं कि पिन रिप्लेस कैसे करते हैं। तो चलिए हम आप सभी लोगों को, ये हमारे पास है चाइना लाइटर, जो कि बहुत अच्छी तरीके से इससे हमारी चार्जिंग जैक लगेगी। तो चलिए हम आप सभी लोगों को दिखाते हैं जैक किस तरीके से निकालें। तो इस तरीके से आप लोग जैक निकाल लीजिएगा। तो देख सकते हैं ये हम लाइटर से जैक निकाल रहे हैं और इसी लाइटर से चार्जिंग पिन भी लगाएंगे। तो चलिए देख सकते हैं ये जैक हम निकाल ले रहे हैं। तो देख सकते हैं इस तरीके से हमने चार्जिंग जैक निकाल लिया, जो कि इसकी पिन टूट चुकी थी। तो चलिए अब हम आप सभी लोगों को दिखाते हैं पिन लगा के। तो इस बोर्ड को सबसे पहले पेट्रोल से या थिनर से साफ़ कर लेते हैं, जिससे हमारा गर्दा साफ़ हो जाएगा। देख सकते हैं अब इसे हम पेट्रोल से साफ़ कर दे रहे हैं, जिससे हमारा बोर्ड क्लियर हो जाए। तो देख सकते हैं ये हमारा बोर्ड साफ़ हो चुका। तो इसको हम सोल्ड कर लेते हैं। तो देख लीजिए दोस्तों, ये हमारी चार्जिंग जैक न्यू पिन है, जो कि बहुत ही अच्छी क्वालिटी। तो चलिए हम अब इसमें चार्जिंग जैक लगा के आप लोगों को दिखाते हैं। तो चलिए तो देखिए इस तरीके से चार्जिंग पिन बैठा के सेट कर देनी है, जो कि आप सभी लोगों को दिखा रहे हैं। ये हमारी चार्जिंग जैक बहुत अच्छी तरीके से लग गई। तो इसे सोल्ड कर देते हैं। इस तरीके से सोल्ड कर दिए हैं। तो देख सकते हैं ये हमने बोर्ड इसमें सेट कर दिए हैं। तो चलिए हम बैटरी लगा के इसकी चार्जिंग चेक करते हैं कि हमारा फ़ोन चार्जिंग होने लगा है या नहीं। तो देखिए आप सभी लोग, ये हमारा फ़ोन चार्जिंग होने लगा है। बहुत अच्छी तरीके से चार्जिंग हो रहा है। तो आप सभी लोग देख सकते हैं कि ये हमारा केचोड़ा के 28 मॉडल है,
जो कि चार्जिंग बहुत अच्छी तरीके से होने लगा है। तो आप सभी लोगों को हमारा वीडियो पसंद आए तो लाइक करें। तो Kichoda K28 या किसी भी फ़ोन में आप इसी तरीके से चार्जिंग जैक लगा सकते हैं। तो चलिए हम आप सभी लोगों को ऑन कर दिखा दे रहे हैं फ़ोन को। तो देख सकते हैं ये हमारा Kichoda K28 मॉडल है, जो कि इसमें आवाज़ भी बहुत तेज़ी है। तो देख सकते हैं हमारा चार्जिंग बराबर होने लगा। तो इसका मॉडल हम आप सभी लोगों को दिखा दे रहे हैं। Kichoda K28 मॉडल है। तो हमारा वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें दोस्तों। तो देख सकते हैं बराबर चार्जिंग होने लगा 100%।